हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों, आज नवोदय विद्यालय समिति ने जेएसए यानी जूनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट का टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया है। और इसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कब होगा उसका भी डेट बता दिया है। और आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट लेकर जाना होगा इसके बारे में एक एडमिट कार्ड आपके ईमेल आईडी पर आएगा। उसमें लिखा रहेगा कि क्या क्या डॉक्यूमेंट ले जाना होगा। और इस पर क्या क्या डॉक्यूमेंट ले जाना है, इस पर मैंने एक वीडियो भी बनाया है। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, उस पर आप देख सकते हैं। तो चलिए आप देखते हैं कि जो रिजल्ट आया है उसके बारे में थोड़ा देखते हैं। तो आप देख सकते हैं कि शेड्यूल फॉर वेरिफिकेशन डॉक्यूमेंट या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कैंडिडेट शॉर्टलिस्टेड फॉर पोस्ट ऑफ द जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट जेएनवी कैडर के था दोस्तों। एंड एक था हेडक्वार्टर आरओ के कैडर का। तो उसका आ गया है जो 2021-22 रिक्रूटमेंट टाइप के था उसका। तो इसमें अब देखते हैं कि जो टाइपिंग टेस्ट के लिए 1:5 के रेशियो में बुलाया गया था। जैसा कि आपको पता ही होगा, कैंडिडेट्स वेयर शॉर्टलिस्टेड फॉर अपीयरिंग स्किल टेस्ट इन द रेशियो ऑफ 1:5। एंड ये बताया गया है कि बेस्ड ऑन द रिजल्ट ऑफ स्किल टेस्ट कैंडिडेट्स आर शॉर्टलिस्टेड फॉर वेरिफिकेशन ऑफ डॉक्यूमेंट। स्किल टेस्ट के बाद आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आपका शॉर्ट लिस्टिंग किया गया है। द शेड्यूल फॉर वेरिफिकेशन ऑफ डॉक्यूमेंट एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया अलॉन्ग विद रिपोर्टिंग वेन्यू, कब रिपोर्ट करना है वो डेट वगैरह बताया गया है, कहाँ रिपोर्ट करना है तो सब इसमें दिया हुआ है। तो जो जूनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट जो हेड क्वार्टर है, रीजनल ऑफिस वाला कार्डर है, उसका डेट ऑफ वेरिफिकेशन कब होगा? 9 फरवरी 2023 को होगा। वो कहाँ होगा? नवोदय विद्यालय समिति का जो रीजनल को हेड क्वार्टर है सेक्टर 62 में, नोएडा में, वहाँ होगा। यहाँ आपका होगा। और जो जेएनवी कार्डर वाला है जूनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट, उसका 15 फरवरी 2023 से 24 फरवरी 2023 तक होगा। लेकिन 19 तारीख को छोड़कर, 19 तारीख को नहीं होगा, बाकी दिन होगा। और इनका भी वही होगा रिपोर्टिंग टाइम। ठीक है। और जो ये आपका है, इसमें एक बायोडाटा फॉर्म है, उसको आपको भर कर ले जाना होगा। ये बायोडाटा फॉर्म इज बीइंग अटैच्ड, ये लास्ट में है। एट द एंड ऑफ द नोटिंग कैंडिडेट हु आर शॉर्टलिस्टेड फॉर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन फॉर द अबव पोस्ट हैव टू टेक प्रिंट आउट ऑफ द सेम। जो बायोडाटा वाला फॉर्म है उसको प्रिंट आउट कर लो, उससे अच्छे से भर लो। एंड रिपोर्ट फॉर द वेरिफिकेशन अलॉन्ग विद द ड्यूली फिल्ड बायोडाटा फॉर्म विथ ब्लू पेन। ब्लू पेन से आपको भरना होगा दोस्तों, इन ओन हैंड राइटिंग आपको खुद से भरना होगा ब्लू पेन से एट द रिपोर्टिंग वेन्यू। Candidates should not fill the part 2 of the biodata form which is for the office use only। तो चलो आपको दिखा देता हूँ पहले वो कौन सा फॉर्म है। ये वाला फॉर्म है दोस्तों, देखो ये वाला। तो इसे आप पूरा अच्छे से भर लेंगे और इसे ले जाना होगा। और इसका जो पार्ट, ये वाला भी आपको पूरा एजुकेशनल वगैरह भर लेना और ये अंडरटेकिंग वगैरह भर लेना। ठीक है दोस्तों। इसका पार्ट 2 है, ये आपको भरना नहीं है। यहाँ पे रोल नंबर टू बी फिल्ड बाय द कैंडिडेट आपको ही भरना है। और सिग्नेचर ऑफ द, ये सब वहाँ उन लोगों के ऑफिस यूज के लिए है। तो इसको कैसे कैसे भरना है पहले देख लेते हैं दोस्तों। यहाँ जैसे आपका नाम आ जाएगा इन कैपिटल लेटर में, फादर्स नेम आ जाएगा, रोल नंबर और एप्लीकेशन नंबर। जो आपको फॉर्म भरे होंगे तो आपको एडमिट कार्ड आया होगा, उस पर रोल नंबर लिखा होगा, एप्लीकेशन नंबर लिखा होगा, वो भर लेना। डेट ऑफ बर्थ भर लेना, एज भर लेना कितना होगा, कैटेगरी अपना सेलेक्ट कर लेना। वेदर अप्लाइड अंडर ईडब्ल्यूएस तो यस, तो यस कर दो अगर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से हैं तो, नहीं तो नो। फिजिकली हैंडीकैप्ड हैं तो उसके बारे में है। और ये सब भर लेना। आर यू एन एक सर्विसमैन, एक सर्विसमैन के लिए है, ये अगर है तो यस कर दो, नहीं तो नो। अगर यस है तो लेंथ ऑफ सर्विस, कब से कब तक आप जॉब की हैं वो सारे भर देगा, कितना दिन सर्विस आपने किया। वेदर रेगुलर एनबीएस एम्प्लॉय, अगर एनबीएस एम्प्लॉय में पहले हैं आप, मान लो एमटीएस एमटीएस में के रूप में एनबीएस में पहले से काम कर रहे हैं तो उसके बारे में यस कर दो, नहीं तो नो। इफ यस प्लीज मेंशन मेंशन पोस्ट हेल्ड, अगर यस है तो पोस्ट कौन से पोस्ट पे थे वो बता दो, प्रेजेंट प्लेस ऑफ पोस्टिंग एंड डेट ऑफ ज्वाइनिंग वगैरह। पोस्टल एड्रेस भी आपको बता देना है, तो अपना पोस्टल एड्रेस बता देना, कोरिस्पोंडेंस एड्रेस जहाँ से आपका कोरिस्पोंडेंस किया जाएगा। उसके अलावा मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी आप लिख देना अपना। क्लास 10th एंड 12th का ईयर ऑफ पासिंग, मैक्सिमम मार्क्स
भर देना कितना था, और परसेंटेज मैक्सिमम मार्क्स आपने कितना आया, मतलब टोटल कितना था एग्जाम हुआ था और आपको कितना मिला, और परसेंटेज। उसी तरह से 12th का भी भर देना। इन केस ऑलरेडी इन सर्विस, अगर सर्विस में है तो एनओसी आपको ले जाना होगा। तो एनओसी वगैरह आप बनवा कर रख लेना दोस्तों, अगर पहले सर्विस में है। नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट फ्रॉम द कार्डर कंट्रोलिंग अथॉरिटी, तो अगर बनवा के ले गए हैं तो यस कर दो, और आपको ले ही जाना होगा। अगर पहले जॉब में है, अपने फॉर्म भरते समय किया है टिक यस, तो आपको एनओसी ले जाना होगा। तो यहाँ भी यस कर दें और बनवा के ले जाएं। यहाँ अपने सिग्नेचर कर दें, सिग्नेचर ऑफ द कैंडिडेट। और चेक लिस्ट, प्लीज चेक द फॉलोइंग इफ फाउंड ओके। तो फोटो, तो ये आपको नहीं भरना है, ये वहाँ के लोग जो हैं चेक लिस्ट, यहाँ वाला जो पार्ट 2 है ये आपको नहीं भरना है, इसके नीचे आपको नहीं भरना है, ये उनके ऑफिस यूज के लिए है दोस्तों, ठीक है। तो ये आपको नहीं भरना है इधर का, ठीक है। आपको पार्ट 2 का पोर्शन नहीं भरना, इससे ऊपर तक ही यहाँ अपना साइन कर दें विथ डेट। और इसके साथ ही जो फॉर्म भरेंगे तो यहाँ पे आपको फोटो चिपकाना होगा, और डेट ऑफ वेरिफिकेशन, जिस दिन आपका वेरिफिकेशन हो रहा है वहाँ का डेट, उस दिन का डेट लिख दें। और जूनियर यहाँ पर जेएनपी कार्डर आप भर दें। उसके अलावा ये सब बायोमेट्रिक वगैरह, आप वहाँ पर जाएंगे तो आप श्योर हो लेना कि आपका बायोमेट्रिक हो चुका है। बायोमेट्रिक ज़रूर करवाना, नहीं तो फिर आपका कैंसिल हो जाएगा। आपका बायोमेट्रिक होना मस्ट है दोस्तों, तो आप बायोमेट्रिक ज़रूर करवाना। अब देखते हैं कि ये तो देख लिए, the candidature of all candidates whose name appear in appended list of candidates shortlisted for document verification purely provisional and does not, जैसे मतलब कि आपका इसमें नाम है इस लिस्ट में, इसका मतलब ये नहीं कि आपको जॉब मिल गया, क्योंकि इस लिस्ट में जितने चाहिए उससे ज़्यादा लोगों को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया दोस्तों। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने के बाद फिर से आपको मेरिट लिस्ट जारी किया जाएगा, और उस मेरिट लिस्ट में अगर आपका नाम होगा तभी आप समझो कि आपका जॉब पक्का हो गया। लेकिन यहाँ तक पहुँचे वही बहुत बड़ी बात है दोस्तों, अभी के कंपटीशन के ज़माना में। द कैंडिडेट ऑफ द कैंडिडेचर ऑफ द कैंडिडेट विल बी सब्जेक्ट टू फुलफिलमेंट ऑफ द टर्म्स एंड कंडीशन मेंशन इन द रिक्रूटमेंट एडवर्टाइजमेंट। जैसे वो उसका टर्म्स कंडीशन था, जैसे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन 12th था, तो आपने भर दिया 12th, लेकिन आपको वेरीफाई किया जाएगा है कि नहीं, एज क्राइटेरिया वगैरह ये सब, ठीक है दोस्तों। कैंडिडेट्स आर बीइंग कॉल्ड फॉर वेरिफिकेशन इफ द फाइनल सिलेक्शन इज प्योरली डिपेंड ऑन द नंबर ऑफ नोटिफाइड वैकेंसी। जैसा कि बता दिया था कि इसमें ज़्यादा लोग को बुलाया गया है, लेकिन उतना ही लोग लिया जाएगा जितना कि नोटिफिकेशन में निकला था वैकेंसी। तो लेकिन फिर भी जिसका सभी लोग जाना, क्योंकि आ, बहुत लोग डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में छट जाते हैं, और उस समय तक बहुत लोगों का जॉब कहीं दूसरी जगह होल्ड किया होगा, तो इसलिए आपको फ़ायदा हो जाएगा। इसका सेकेंड लिस्ट भी जारी होता है दोस्तों। इसका फर्स्ट लिस्ट में अगर आपका नाम नहीं आया तो सेकंड लिस्ट में भी जारी होता है, थर्ड लिस्ट तक भी जारी होता है। कॉल लेटर फॉर अटेंडिंग द शेड्यूल वेरिफिकेशन ऑफ डॉक्यूमेंट क्राइटेरिया सेंटर में। तो आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट लेके जाना है, इसके लिए एक लिंक आएगा, एडमिट कार्ड आएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, और क्या क्या डॉक्यूमेंट लेके जाना उसमें उस सारे मेंशन रहेंगे। और इसके बारे में मैंने एक वीडियो भी बना दिया है, तो वो मेरे आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं। वैसे मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको दे दूंगा उसका लिंक। तो यहाँ देख सकते हो, कॉल लेटर फॉर अटेंडिंग द scheduled verification of document eligibility criteria will be sent on the registered email address of the candidate concerned shortly। आज या कल तक आपको ईमेल आईडी पे आपका ये आ जाएगा दोस्तों, कॉल लेटर फॉर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। इन केस एनी कैंडिडेट whose name appears in the list of shortlisted candidate for document verification does not receive call letter to attend, तो अगर आपको कॉल लेटर नहीं मिलता है ईमेल आईडी पर, तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं इस फ़ोन नंबर पे, या इस आईडी पे ईमेल भी कर सकते हैं। कैंडिडेट कंसर्न आर रिक्वेस्टेड टू रेगुलरली विजिट एनवीएस वेबसाइट फॉर लेटेस्ट अपडेट। और आप एनवीएस वेबसाइट पर डेली जाके चेक करते रहें लेटेस्ट अपडेट के लिए, और साथ में अपना ईमेल आईडी भी चेक करते रहें, क्योंकि आपकी ईमेल आईडी पर ही आपका कॉल लेटर आएगा। और ये सारे जो कैंडिडेट सिलेक्टेड हैं दोस्तों, उन सभी को मुबारक, सभी को बहुत बहुत कंग्रेचुलेशंस। और ये उनके नाम है, तो रिपोर्टिंग टाइम देख लो 9 बजे है। सभी का टाइम, रिपोर्टिंग डेट भी लिखा हुआ है, उसके सामने टाइम भी लिखा हुआ है। तो आप इसमें अपना एप्लीकेशन सीक्वेंस नंबर देख लो, अपना रोल नंबर देख लो, नेम लिख लो, और कब आपको रिपोर्ट करना है,
और कितने बजे करना है वो देख लो, और उस हिसाब से अपना टिकट वगैरह बुक करा लो नोएडा जाने के लिए, ताकि आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन अच्छे से हो पाए। तो इस लिस्ट में देखो दोस्तों कितने लोगों का टोटल नाम है। तो इस लिस्ट में टोटल है दोस्तों 1318 लोग के। सभी को बहुत बहुत मुबारक दोस्तों। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, एंड प्लीज प्रेस द बेल आइकॉन एंड शेयर दिस वीडियो टू योर फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स। थैंक यू फ्रेंड्स।